ऑलराइट गाइस, तो यार आप लोगों की हाईली डिमांड थी कि हम पोटैटो कैनन वर्सेस वाटरमेलन्स को ट्राई करें। ऑलराइट गाइस, तो यार ये रही हमारी प्यारी सी स्पेशली मेड पोटैटो कैनन और ये रहे वाटरमेलन। ऑलराइट गाइस, सो दिस वीडियो इज पोटैटो कैनन वर्सेस वाटरमेलन। ऑलराइट गाइस, सो लेट्स बिगिन। हमारे तो खून में ही टाइटेनियम है, आप ऐसा कुछ भी घर पे करने की कोशिश मत कीजिएगा। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हैं कि हमारी पोटैटो कैनन ने इन वाटरमेलन्स का क्या हाल कर दिया है। गाइस आप देख सकते हैं कि ये वाला जो वाटरमेलन है ये भी लास्ट में जाते जाते फट ही गया। तो करीब करीब पूरे चारों वाटरमेलन्स को हमारी पोटैटो कैनन ने हिट कर दिया। तो गाइस देखा आपने, तो गाइस इससे एक बात तो साबित हो जाती है, कभी भी भारत की अखंडता और मिस्टर इंडियन हैकर की पोटैटो कैनन पर शक मत करना। ऑलराइट गाइस, तो यार आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज यार वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद उस घंटी बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। टेस्ट लाइक अ वाटरमेलन। ये वाला मीठा था यार।